हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं जिसे देखकर बच्चों का सबसे पहले नाक मुंह टेढ़ा हो जाता है। तो ये सब्जी है तुरई की। तुरई की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए तुरई, जिसे मैंने अपने ही किचन गार्डन से तोड़ कर लिया है। और ये तुरई पतली होनी चाहिए, आपको ये ध्यान रखना है। बहुत ज्यादा मोटा नहीं होना चाहिए और इसका छिलका बिल्कुल हल्का सा निकालना है, पतला सा छिलका निकालना है और इसे धोकर फिर इसका यूज करेंगे। ये सब्जी ऐसी है जो कि आपको रेस्टोरेंट में नहीं मिलेगी, आपको घर पर ही बनाकर तैयार करना होगा। और ये सब्जी इतनी ही टेस्टी और यमी बनकर तैयार होती है जिसे बच्चे भी बड़े ही चाव से खाने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। इस सब्जी को एक बार बना लेंगे तो इसे बार बार बनाने का दिल करेगा, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसके लिए सबसे पहले हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने चना लिया है 2 टेबल स्पून और 2 ही टेबल स्पून मैंने भुना हुआ बादाम लिया है। ये मूंगफली है और साथ ही मैंने एक बड़ा टुकड़ा पनीर का लिया है। पनीर आपके पास नहीं है तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही मैंने 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। 3 हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप कम ज्यादा कर सकते हैं। यहाँ मैंने अब इसमें 1 बड़ा चम्मच गरम मसाला का मिलाएंगे और 1 ही बड़ा चम्मच यहाँ पर किचन किंग मसाला लेंगे। ये रेगुलर मसाला ही है मेरे, जो कि मैं किचन में अक्सर यूज किया करती हूँ। और साथ ही 8 से 10 कली लहसुन की लेंगे। इन सभी मसालों से इसका स्वाद बहुत ही ज्यादा टेस्टी बन जाता है। साथ ही इसमें हल्दी लेंगे 1 छोटा चम्मच। और यहाँ पर आप चाहें तो अगर इसका रेडनेस लाना है तो यहाँ पर लाल कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। और यहाँ पर 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर भी मैंने लिया है। साथ ही यहाँ पर सेव लिया है। सेव जो हम लोग खाते हैं अक्सर चाट पकौड़ी में, वो वाला सेव लेना है। आप यहाँ पर चाहे तो तीखा वाला सेव भी ले सकते हैं। और नमक मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि नमक डालने से मिक्सी का जार खराब होता है। और साथ ही यहाँ पर 1 से 1.5 चम्मच मैंने तेल डाला है, वो भी सरसों का। इन सभी को डालकर अब इसे ढककर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है बिना पानी का। इस तरीके का इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे और इसे अब एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो कि ये मसाले बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुके हैं। अब इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा हींग। ये आप चाहें तो ग्राइंड जब कर रहे हो मसाले उस टाइम भी मिला सकते हैं और अभी भी। और इसके साथ ही नमक मिलाएंगे स्वादानुसार। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों की मदद से या स्पून की मदद से, आप चाहें जैसा भी। ये सब्जी जो है शाही सब्जी की तरह लगती है और इसे आप पराठे, नान, चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने तुरई का हल्का छिलका उतार कर इसे धोकर कट कर लिया है। और साथ ही अब हम इसमें कट लगाएंगे। जैसा कि मैं लगा रही हूँ इसी तरीके से आप इसका कट लगा लें। इस तरीके से एक चीरा इस तरीके से लगाएंगे और दूसरा चीरा इस तरीके से लगाएंगे। इस तरीके से लगाने से होता है क्या कि इसके जो मसाले हम स्टफ करेंगे इसमें बाहर नहीं आएंगे। ये ऐसे, हालांकि ये तो इस पानी वाली सब्जी है जिसमें कि पानी बहुत ज्यादा छोड़ता है और लास्ट में थोड़ा सा बाहर आते हैं, लेकिन तब तक सब्जी काफी पक जाती है, इसलिए इसका टेस्ट तो बहुत अच्छा हो ही जाता है। इस तरीके से आप सारे तुरई में मसाले को स्टफ कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने इस तरीके से इसमें स्टफ कर लिया है। अब चलिए चलते हैं गैस की ओर। गैस पर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है और उसमें 1 से 1.5 टेबल स्पून मैंने तेल लिया है। तेल जब थोड़ा सा हीट हो जाए तब इसमें मिलाएंगे सरसों। सरसों आप 1 छोटा चम्मच डालें और इसे क्रैकल होने दें। जब ये थोड़ा क्रैकल होने लगे तो इसमें कड़ी पत्ता मिलाएं और साथ ही हरी मिर्च। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद जो हम भर के रखे हुए थे तुरई, उसे इसमें डाल देंगे और इसे मीडियम आंच पर इसे पकाएंगे। इस तरीके से इसे पकने देना है। ये टेस्टी सब्जी तो बनकर तैयार होती है और इसे बच्चे भी बड़े ही चाव से खा लेते हैं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं चलता है कि ये सब्जी क्या चीज की है और बच्चे आराम से इसे खा लेंगे, इसलिए कोई परेशानी भी नहीं होगी। और किसे अच्छा नहीं लगता है कि उसके बच्चे हरी सब्जियां खा लें। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आप इसे बार बार बनाकर खाएंगे
और बच्चे भी इसकी डिमांड करेंगे। तो इसे ढककर थोड़ी देर पकाना है मीडियम आंच पर ही। और जैसा कि आप देख सकते हैं, और बीच बीच में इसे चलाना भी है ताकि ये जले ना। मीडियम फ्लेम पर इसे पकाते जाना है और ढक ढक कर, अब बीच बीच में चलाते जाना है। इस तरीके से इसमें थोड़े थोड़े पानी रिलीज होने लगेंगे और ये धीरे धीरे पकने शुरू हो जाएंगे। और ये सब्जी आपको पता है कि गलकर बहुत थोड़े भी हो जाते हैं। तो आप जैसा कि देख सकते हैं कि थोड़ी देर के बाद ही ये सब्जी काफी हद तक गल चुके हैं। अब इसे हम फिर से चला लेंगे। जब ये सब्जी 50% से थोड़ा सा ज्यादा पक जाए, तब इसमें हम मिलाएंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ। इसे ऊपर से डाल देना है थोड़ा थोड़ा करके, और इसे अलग से नहीं डालना है। इसी तरीके से इसे पकाना है जिससे कि इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और एक टमाटर भी मैंने काट करके डाल देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। और फिर इसे हल्के हाथों से मिक्स करके फिर इसे ढककर थोड़ी देर पकाएंगे जिससे कि प्याज अच्छे से गल जाए और टमाटर भी। टमाटर और प्याज के सॉफ्ट होने तक इसे पकाएंगे। तब तक आप देखेंगे कि इससे तेल भी काफी हद तक रिलीज हो चुका है। जब प्याज और टमाटर गल चुका हो तो आप देख सकते हैं कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तेल भी रिलीज होने लगा है थोड़ा थोड़ा। अब इसको हम गैस यहाँ पर इस स्टेज पर गैस को ऑफ करेंगे और हम एक बाउल लेंगे और इसे सर्व करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये सब्जी कितनी ही टेस्टी लग रही है देखने से ही, तो खाने पर तो इसका स्वाद दुगना हो ही जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो कि ये बहुत ही यमी दिख रही है और यकीन मानिए कि खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो एक बार मेरे तरीके से आप इसे बनाकर जरूर से ट्राई करें। इस सब्जी को आप नान, पराठे या फिर चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में जरूर से बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और अपने घर पर इस सब्जी को मेरे तरीके से बनाकर जरूर से ट्राई करें। फिर मिलती हूँ एक ऐसी ही नई रेसिपी और कुछ टिप्स के साथ।